बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। रूहानी रहनुमाई और रूहानी इलाज के सिलसिले का प्रोग्राम लेके आप सबकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज हम खुश्क खांसी के बारे में आपको बताएंगे। अगर किसी को खुश्क खांसी की तकलीफ़ हो जाए तो रोगने चंबेली ले लें, यानी चंबेली का तेल लेकर अपने सामने रख लें और 7 मरतबा सूरह फातिहा पढ़ें। उसके अव्वल भी 3 मरतबा दरूद पाक और उसके आखिर में भी 3 मरतबा दरूद पाक, और इस दमशुदा तेल को बाद नमाज इशा सोने से पहले आप गले के ऊपर इसको लगाएंगे और ये आप देखेंगे थोड़े दिनों के अमल से बिल्कुल आपकी ये खांसी, आपकी ये तकलीफ़ दूर हो जाएगी। अल्लाह तबारक ताला आपको शफा अता फरमाएंगे। अल्लाह ताला आपको हर बीमारी से महफूज रखें। मेरी बहुत सी दुआएं आप सब के लिए। इसी के साथ अगले प्रोग्राम तक इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।